बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गिफ्ट फॉर नीडी की एक दफ़ा फिर बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारी एक और साथी कुरतुलैन जो कि विजुअली इम्पेयर्ड हैं उनको ब्रेल परकिन प्रोवाइड की है। और मेरे पास अल्फाज नहीं है कि जिनमें मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं, क्योंकि ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हो रहा है जहाँ तक मेरी नॉलेज है कि इतनी बड़ी चीज़ जो है वो ब्लाइंड बच्चों को प्रोवाइड की जा रही है उनकी स्टडी को आसान करने के लिए। तो गिफ्ट फॉर नीडी की पूरी टीम का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको बहुत जज़ा दे और इसी तरह और नीडी लोगों की मदद करते रहें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम एनी। शेक हैंड करें। कैसी हैं आप? ठीक हैं। आपको पता है ये जो परकिन हम आपको दे रहे हैं ये बिल्कुल फ्री में दे रहे हैं। थैंक यू। आपने सोचा था ये फ्री में मिलेगी? नहीं। कितने पैसे सोचा था देने पड़ेंगे? 90 तक हम कहे थे कि कहीं से मिल जाए 80 तक कोई सेकंड हैंड। अच्छा, लेकिन चलें आपकी किस्मत बहुत अच्छी है कि गिफ्ट फॉर नीडी ने आपके लिए ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भेजी है। तो अल्लाह ताला आपको बहुत मुबारक करे और हम उम्मीद करते हैं कि आप इससे बहुत अच्छा पढ़ेंगी और फ्यूचर में एक अच्छी लीडर बनेंगी इंशाल्लाह। कुरतुलैन है, मैं क्लास 7 में पढ़ती हूँ। आपने मुझे वर्किंग भेजी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पहले मुझे बहुत मुश्किल होती थी स्टडी में, फ्रेम पे मैं पढ़ी थी तो बहुत मुश्किल होती है। अब मैं आज मैं बहुत खुश हूँ, मेरे पास वर्किंग आ गई। अब मैं अपनी स्टडी को आसानी से कंटिन्यू रखूँगी। वर्किंग से मेरे लिए बहुत आसानी होगी, मैं अच्छी तरह पढ़ूँगी और अच्छी टीचर बनूँगी।